बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम साकिब शब्बीर है और हमारा ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान से है। तो मैं यहाँ डॉक्टर आमिर शहज़ाद साहब के पास अपनी वालदा और अपनी खाला को लेके आया था। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा ट्रीटमेंट किया इन्होंने और हम लोग बिल्कुल इससे मुतमईन हैं। हमने बाकी जो मेडिकल डॉक्टर्स हैं उनके पास काफ़ी दफ़ा गए। तकरीबन 1 साल से इनको ये दर्द हो रहा था नेक में और इस तरह कमर में। तो अभी डॉक्टर साहब के पास हम आए और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बेहतर हैं ये, और हम डॉक्टर साहब का शुक्रिया भी अदा करते हैं। और हम जितने भी बाकी हम हॉस्पिटल्स गिलगित में जितने भी थे सबके पास, सब डॉक्टर्स के पास गए, लेकिन इनका कोई परमानेंट इलाज वहाँ पे मुमकिन नहीं हो सका। अभी हम डॉक्टर साहब के पास आए थे, अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बहुत बेहतरीन इलाज किया है और बहुत अच्छा पेशेंट को भी काफ़ी अच्छा फ़ील हो रहा है। तो हम डॉक्टर साहब का शुक्रिया अदा करते हैं और हम लोगों को भी यही कहेंगे कि वो जितना हो सके बाकी हॉस्पिटल से जाने से बेहतर है कि वो डॉक्टर साहब के पास आएँ और अपना इलाज करवाएं। इंशाअल्लाह आपको शफ़ा मिलेगी। शुक्रिया।